हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है गुरकिरत। आज हम बनाएंगे वाइट चने एकदम रेस्टोरेंट स्टाइल में। चलिए हमारे वाइट चने बनाना शुरू करेंगे। हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें एंड बेल आइकन दबाएं हमारी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। वाइट चने बनाने के लिए पहले हमने एक कुकर लिया है। इसमें हम 1 टेबलस्पून ऑयल डालेंगे। इसमें हम तेज पत्ता डालेंगे। ये मैंने 400 ग्राम वाइट चने लिए हैं। इसको मैंने 4 घंटे तक भिगो लिया है। इसको हम इस कुकर में डाल देंगे। अभी इसमें हम पानी डालेंगे। कुकर में पानी हम कम ही डालेंगे। इसमें हम चाय पत्ती का पानी डालेंगे। चाय पत्ती को मैंने उबाल कर इसका पानी हमने ले लिया है, इससे भी इसमें डाल देंगे। इसमें हम 1 टेबलस्पून नमक डाल देंगे। अभी हम ढक्कन को लगा देंगे। इसकी हम 6 सीटी लगाएंगे। गैस को बंद कर देंगे। 6 सीटी हमारी लग चुकी है। अभी इसकी गैस निकल चुकी है। कुकर को हम ओपन करेंगे। अभी चने को चेक करेंगे। ये देखिए बहुत गर्म है। चने हमारे हो चुके हैं। अभी इसका हम तड़का लगाएंगे। तड़के के लिए हमने एक कढ़ाई ली है। गैस को हम ऑन करेंगे। इसमें हम 2 टेबलस्पून ऑयल डालेंगे। इसमें हम 1 टेबलस्पून जीरा डालेंगे। अभी इसमें हम गार्लिक और जिंजर डालेंगे। जिंजर को मैंने ऐसे कट कर लिया है। इसे अच्छे से हम लाइट गोल्डन करेंगे। अभी ये गोल्डन हो चुके हैं। इसमें हम अनियन की पेस्ट डालेंगे। मैंने अनियन को रफली चॉप करके ब्लेंडर में इसे मिक्स कर लिया है। अब इसमें हम ढक्कन लगा देंगे। इसे हम 2 मिनट तक ऐसे ही कुक करेंगे। अभी ढक्कन को ओपन करेंगे। 2 मिनट हो चुके हैं। अनियन हमारे लाइट गोल्डन हो चुके हैं। अभी इसमें हम टोमेटो की प्यूरी डालेंगे। अभी इसमें हम 1/2 टेबलस्पून नमक डालेंगे। नमक हमने चनों में भी डाला था। हाफ टी स्पून रेड चिली पाउडर, हाफ टी स्पून कसूरी मेथी, थोड़ी सी हल्दी,
हाफ टी स्पून गरम मसाला, हाफ टी स्पून किचन किंग मसाला, हाफ टी स्पून चना मसाला, थोड़ा सा आमचूर पाउडर। मिक्स करेंगे अच्छे से। ऊपर से हम इसे ढक देंगे 2 मिनट के लिए। 2 मिनट हो गए हैं, ढक्कन को ओपन करेंगे हम। अभी इसमें हम उबले हुए चने डालेंगे। मिक्स करेंगे। अभी हम चनों को मैश करेंगे। आप आलू मैशर की सहायता से भी कर सकते हैं। हमें ग्रेवी थिक करनी है, हम थोड़े से ही करेंगे। अभी हम इसे एक बार मिक्स कर लेंगे। इसे हम ढक देंगे 5 मिनट के लिए। ये देखिए कितनी थिक हो चुकी है हमारी सब्जी। वाइट चने हमारे रेडी हैं। अभी इसे हम सर्व करेंगे। वाइट चने हमने सर्व कर दिए हैं। अभी इसका हम तुड़का लगाएंगे। एक हमने तुड़का पैन लिया है। इसमें हम 2 टेबलस्पून ऑयल डालेंगे। इसमें हम 2 सूखी लाल मिर्च डालेंगे। हिला लेंगे। तुड़का हमारा रेडी है। तुड़के को हम चने के ऊपर डालेंगे। ये देखिए कितने अच्छे बने हमारे वाइट चने।
हमारे वाइट चने बन के रेडी हैं, बहुत ही अच्छे बने हैं, बहुत ही टेस्टी बने हैं। आप भी बनाइए। थैंक्स फॉर वॉचिंग।